आज हम नया साउंड सीखेंगे ख। पेज नंबर 9, ट्रेस एंड कलर। डियर स्टूडेंट्स, आपने साउंड ख, अगेन ख कप, ख क्लॉक, ख कैरेट, ख कप, ख क्लॉक, ख कैरेट। डियर स्टूडेंट्स, आपने इन डॉट्स को आपस में मिलाएंगे और ये साउंड ख बन जाएगा। ख कप, ख क्लॉक, ख कैरेट। पेज नंबर 10, मैच ट्रेस एंड कलर। डियर स्टूडेंट्स, आपने इन डॉट्स को आपस में मिलाएंगे और साथ साथ बोलते जाएंगे ख कैमल, ख क्राउन, ख कैमल, ख क्राउन। डियर स्टूडेंट्स, मैच ट्रेस एंड कलर। आपने जो साउंड ख के साथ मैच हो रही हैं पिक्चर्स, उनमें आपने इस तरह इनको मैच करना है और फिर इन दोनों पिक्चर्स में आपने खूबसूरत से कलर करने हैं और ख को आपने ट्रेस करना है। थैंक यू। हैव अ नाइस डे।